नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल भोपाल की एक और फ्रेश वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं मनीष शर्मा। दोस्तों तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं सबसे बढ़िया होगा और सबसे हटके होगे आप सब। तो उम्मीद है आप सभी को जो है मेरी वीडियोस बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है। और जो है आज हम लीवो लेके आए हैं। लीवो के साथ हम करने वाले हैं लीवो का साउंड चेंज। तो इसके साथ हम जो है साउंड चेंज करने वाले हैं लीवो का। तो लीवो का आपने जो है साउंड सुना होगा अगर आपके पास होगी, और इसका जो है बिल्कुल डिफरेंट साउंड कर देंगे हम। तो वीडियो में बने रहो, बिना टाइम वेस्ट करें हम वीडियो की ओर चलते हैं। सो गाइज, यहाँ पर हमारी लीवो खड़ी हुई है और इसका जो है बेसिकली आप इस चीज़ को जो है माइंड मत करना है यार, क्योंकि जो है ना गाड़ी साफ़ नहीं है। क्योंकि कल ही मेरे यहाँ पे जो है बारिश गिरी है और अभी बारिश जाने का नाम नहीं ले रही है। तो और आपको जो है अच्छी खासी धूप देखने को यहाँ पे मिल रही होगी, लेकिन कल जो है बारिश गिरी तो इससे जो है थोड़ा बहुत कीचड़ में जो है चली, तो इसके कारण ये हो गया। और बेसिकली यहाँ पर जो है एयर फिल्टर होता है गाड़ी का, जो फ्यूल टैंक होता है, फ्यूल का जो मीटर, इसके यहीं पर जो है एयर फिल्टर होता है। तो यहाँ पर होता है पूरा का पूरा बैटरी वाला सिस्टम, ठीक है। और मैं आप सभी से एक क्वेश्चन ज़रूर पूछना चाहूँगा कि आप मुझे ये रिकमेंड करो कि मैं सोच रहा हूँ कि हम जो है हमारी गाड़ी का या तो एग्जॉस्ट चेंज करवाएं साउंड के लिए। अच्छा जो है जो नॉइजी साउंड होना, बिल्कुल जैसे हायाबूसा, ड्यूक और बुलेट जैसा, तो मैं उसके लिए जो है एग्जॉस्ट जो है सर्च कर रहा हूँ। तो मेरे को ये बताओ आप कि मैं एग्जॉस्ट चेंज करवाऊँ यहाँ से कटवा के, या फिर जो है मैं एयर फिल्टर चेंज करवाऊँ। एयर फिल्टर में ही बहुत सारे आते हैं जिनमें जो है एयर फिल्टर जो है साउंड अच्छा आता है। तो एयर फिल्टर भी जो है अलग अलग प्रकार के आते हैं जो कि साउंड अच्छा जो है क्रिएट करते हैं। तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना कि एयर फिल्टर सही रहेगा या फिर हम एग्जॉस्ट डलवाएं नया। तो प्लीज़ कमेंट करना, उसके ऊपर जो है मैं वीडियो बनाऊंगा। और मैं बहुत जल्दी सोच रहा हूँ कि अपग्रेड करूँ कोई ना कोई चीज़। तो दोस्तों अब आ जाते हैं टॉपिक पे। टॉपिक में ये है कि हम जो है गाड़ी का एयर फिल्टर निकाल के जो है साउंड उसका देखने वाले हैं कि एयर फिल्टर निकालने के बाद जो है गाड़ी का साउंड, जो कि बहुत ही सिंपल साउंड है, वो कैसे जो है चेंज होता है। तो गाइस अब जो है हम गाड़ी को जो है स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो गाड़ी का जो है अब साउंड सुनना आप, ओके। अब हम जो है एयर फिल्टर निकाल लेते हैं। ये जो बोल्ट सबसे पहले मैं खोलूँगा, फिर यहाँ पर जो है इनके लॉक्स दिए हुए हैं, उन लॉक्स को खोल के जो है ये पूरा इधर से लेके इधर तक का पैनल में निकाल लूँगा। तो यहाँ पर जो है लॉक्स दिए रहते हैं, ये फाइबर पार्ट है, तो इसको जो है बहुत आराम से आपको जो है खींचना है, टूटना नहीं चाहिए, नहीं तो इसका जो है कॉस्ट बहुत महंगा होता है। तो इसलिए जो है मैं इसको आराम से निकालूँगा। और जिन लोगों को नहीं मालूम, ये भी पूरा जो है प्लास्टिक पार्ट होता है। ये बस टंकी को छोड़ के ये जो है पूरा प्लास्टिक पार्ट है, जिस पे ये होंडा लिखा हुआ है। जो है मैं आगे पुश करके मैं जो है निकाल लेता हूँ। और यहाँ पर ये जो है मैं चारों स्क्रू जो है निकाल लेता हूँ। तो इसको जो है हम निकाल लेते हैं सबसे पहले। तो ये जो है निकल चुका है। और यहाँ पर जो है इसको हम इधर पे साइड में रख लेंगे। ये होता है एयर फिल्टर। यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें जो है कितनी जो है बिल्कुल ख़राब हो चुका है। तो ये होगा मुझे लगता है चेंज। तो मैं यही कह रहा हूँ कि एयर फिल्टर के साथ जो है कुछ अपग्रेडेशन वाला सिस्टम हम करेंगे। तो ये देख सकते हो आप, इस तरीके के जो है एयर फिल्टर आगे से भी दिखता है, लेकिन इसमें जो है कितना जो है ख़राब हो चुका है। और यहाँ पर जो है नोटिस दिया रहता है। आप इसे प्लीज़, अगर आप भी कर रहे हो इसको यूज़, तो कोई भी जो है गाड़ी में जो है उसको क्लीन मत करो एयर फिल्टर को, उसको रिप्लेस कर दो।